ये बेरूह कमरों में खांसी की ठुन ठुन, ये बेरूह कमरों में खांसी की ठुन ठुन, सनाखाने तकदीसे मशरिक कहाँ है। सागिर लुधियानवी ने खूब नमक कही। बहरहाल खांसी से याद आया कि मुझे भी खांसी हुई है और आजकल मौसम भी कुछ ऐसा चल रहा है कि खांसी, नज़ला और जुकाम बहुत से लोगों को मुतासिर कर रहा है और कोविड-19 की भी दोबारा लहर आ रही है। तो इस मामले में अपने आप को बचाने के लिए बहुत सी अद्वियात आप इस्तेमाल कर रहे होंगे, बहुत से टोटके होंगे, बहुत से घरेलू नुस्खे होंगे। सौंफ से रिलेटेड 2-3 छोटे छोटे से आसान से नुस्खे आपके लिए हाजिर खिदमत है। सौंफ ले लीजिए 1 तोला, तकरीबन वैसे तो 12 ग्राम बनता है, आप 10 ग्राम ले लीजिए और उसको आधा लीटर पानी में डाल दीजिए। उसको इतना पकाइए कि वो आधा रह जाए। उसको उतारिए, छानिए, शक्कर मिलाइए, अगर शुगर है तो मत मिलाइए, शहद मिलाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नीम गरम या गरम उसको पी लीजिए। खांसी, हाजमे से मुतालिक बहुत से अमराज और सर्दी की वजह से खांसी बहुत जल्द इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ठीक हो जाएगी। दूसरे नंबर पे फिर सौंफ को लीजिए, 10 ग्राम ले लीजिए, 7 लौंग ले लीजिए। कोई 10 ग्राम लौंग 10 ग्राम सौंफ के अंदर आप 7 अदद तक लौंग डाल लीजिए, 7 डाल लीजिए, 9 डाल लीजिए, ताकत डाल लीजिए, ज्यादा अच्छी बात है। और इसको तकरीबन कोई 2-1 लीटर पानी के अंदर डाल के इसको भी खूब पकाइए और इतना पकाइए कि ये आधा लीटर रह जाए। और इसको भी इसी तरह नीम गरम, शक्कर या शहद डालकर इस्तेमाल कर लीजिए। बहुत अच्छा नुस्खा है, पिछले नुस्खे से दुगना फायदा देगा। अगर आप लौंग भी नहीं डालना चाहते तो सौंफ ले लीजिए और साथ शक्कर डाल के इसी को पका लीजिए। ये भी आपके गले के लिए और मैदे के लिए, दोनों के लिए बहुत अच्छा नुस्खा साबित होगा। अगर आपको ये कावा की शक्ल पसंद नहीं आ रही कि कावा नहीं पीना, कुछ और हो, तो भी सौंफ ही ले लीजिए और थोड़ी सी शक्कर भी ले लीजिए, और गाय का देसी घी अगर मिल जाए तो वो भी ले लीजिए। अगर ना मिले तो भी वही लीजिए ढूंढ के, क्योंकि उसका मुतबादिल डायरेक्टली कोई और चीज नहीं। और इन तीनों चीजों को मिला लीजिए गर्म करके, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा पकाना नहीं है, अलबत्ता इतना घी को आप गर्म करेंगे कि चीजें उसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा कड़कड़ा लीजिए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं पकाना। और उसके बाद 1-1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम, किसी टाइम भी, खाने से पहले लेना चाहें, खाने के बाद लेना चाहें तो घंटा 1.5 बाद ले लीजिए। खुश्क खांसी के लिए अक्सीर का दर्जा रखता है। मुझे उम्मीद है कि इन चारों में से कोई ना कोई नुस्खा, ये ऐसे नुस्खा ज्यादा आपको बताएं जो कि बासानी आप घर में बना भी सकते हैं, आजमा भी सकते हैं, और उम्मीद है कि आपकी नानियां, दादियां जरूर ये नुस्खे आजमाती रही होंगी। आप ही के नुस्खे हैं, आप ही के घरों से आए हैं और आपको याद आने के लिए सिर्फ आपके लिए पेश किए। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।